गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। तो मैं संदीप सोमड़िया अपने यूट्यूब चैनल पे आपको स्वागत करता हूं। और आज की वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि हमारे यहाँ बेल कैसे लगाए जाते हैं। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो कैसे हम खेत खेत में हल चलाते हैं, तो वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। तो जो भी भाई मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन दबाना ना भूलें। और मैं ऐसे की और भी वीडियो